record we start. All right, guys, we will be solving, we will be practicing more questions for stem and leaf. And here are the questions to all of you. If you can't see, मैं इसको जोर और थोड़ा सा zoom in कर देती हूँ. अब दिखाई दे रहा है? अब ठीक है? Okay. Question number 10 देखो. The stem is the dash. That is A part of the axis, which bears branches, leaves, flowers and fruits. It develops from the B part of the embryo of germinating seed. What is the appropriate option for A and B in this? Now you can start dropping your answer. Please mention the question number and then you start dropping it. Okay, there are many people who are saying 10 ka C. All of you are right. Absolutely right. Yes, the stem is the, 1 minute, may I discuss kar leti hu. The stem is the ascending part of the axis, which bears the branches, leaves, flowers, and fruits, and it develops from the plumule part. Ascending part is isliye kehte because towards the light jata hai. Okay. Question number 11. Mujhe read karne do, uske baad drop karenge. Nodes are the region of the stem where dash. Okay. Solve. Okay, okay. Now here I'm getting two varieties of question answers from everyone. Okay, okay, okay. Okay, nodes. What are nodes? Where the leaves are born or where the axillary bud has been formed? Axillary buds develop to form the leaves, right? So, exactly. Matlab, obviously, we have written ki matlab nodes are the region where the leaves are present or placed, but axillary buds se develop ho raha hai. So, first we are going to write that, right? Obviously, because if it is present, then only leaves are going to be present. Miss, matlab, also, axillary bud aana chahiye. Yes. Yeah. Why do you say that? Kyun leaves to matlab. Leaves are born भी तो right हो सकता है ना क्योंकि leaves लेकिन axillary bud से branches भी आ सकता है ना हाँ axillary bud से branches आता है किरण मैंने कब पढ़ाया कि axillary bud give rise to branches कब पढ़ाया मैंने axillary bud give rise to branches ये मैंने कब पढ़ाया leaves are born that is for sure branches बने या ना बने वो secondary है मेन तो चीज क्या होती है कि हर एक नोड से लीव्स तो बनते ही है ना हर एक नोड से लीव्स बनते हैं इज इट कंपलसरी कि क्या सारे लीव्स को एक्सिलरी बड़ो टाइप्स ऑफ लीव्स याद करो इज इट कंपलसरी कि क्या सारे लीव्स को एक्सिलरी बड़ो नहीं ना सारे लीव्स को एक्सिलरी बड़ होने की जरूरत नहीं है नंबर वन नंबर टू आप कौन सी लीव्स की बात कर रहे हो ओनली ग्रीन लीव्स क्यों फ्लावर को कौन याद करेगा Flowers are what? What are flowers? Modified shoot na? Uska petals and calyx kya hai? Sepals. Modified leaves hai. To ye leaves jo word hai, yahan pe, ye general term hai. Matlab anything is born on the node na? Main to leaves hai. Branches come secondary. Because all stem does not produce branches. But all stem produce leaves. Ye yaad rakhna.
ऑल स्टेम डज नॉट प्रोड्यूस ब्रांचेस बट ऑल स्टेम प्रोड्यूस लीव्स बिकॉज लीव्स उनके लिए इंपॉर्टेंट है राइट लीव्स उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सो मेरा आंसर इसके साथ जाएगा लीव्स आर बॉर्न 11 बी जितने लोगों ने कहा रेज योर हैंड 11 बी जितने लोगों ने कहा वेरी गुड स्मार्ट आंसर वेरी नाइस गुड वन चलो नेक्स्ट 12th क्वेश्चन का आंसर 12th पहले मैं रीड करूंगी विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट is not correct aram se question read karo and then you give me the answer ओके कोमल सिमरन हीरल इन लोगों ने आंसर दे दिया है और मुझे इनका आंसर पता है आई कैन रीड दैट दिव्या ने भी आंसर दिया है सानिया ने भी दे दिया ओके वैष्णवी ने भी दिया आंसर अब तक जितने लोग आंसर दे रहे हैं ऑल ऑफ देम आर राइट जील यू आर ऑल्सो राइट ऑल ऑफ यू आर राइट जितने लोगों ने आंसर दिया है बाकी के मैं आंसर वेट कर रही हूँ श्रेया यादव सिद्धि किरण मोहम्मद रुजाला रिदा शांति से पढ़ो क्वेश्चन डू नॉट टेक मच टाइम बच्चा डायरेक्ट दिख रहा है आंसर डायरेक्ट दिख रहा है येस 12th क्वेश्चन नो रिदा आपको क्या पूछा है क्वेश्चन में इनकरेक्ट ढूंढना है नॉन करेक्ट ढूंढना है नॉन करेक्ट ढूंढना है यस यस मोहम्मद रॉन्ग मोहम्मद नॉन करेक्ट ढूंढना है नॉन करेक्ट मतलब नॉट करेक्ट इनकरेक्ट इब्राहिम राइट श्रेया वालवलकर राइट वेरी गुड मैक्सिमम पीपल हैव गिवन द आंसर स्टेम टेंड्रिल डेवलप्स फ्रॉम द इंटरनोड ऑफ द स्टेम ये स्टेटमेंट रॉन्ग है वेरी गुड अंडरग्राउंड स्टेम ऑफ टर्मरिक जामिकंद एंड कोलोकेशिया मॉडिफाइज टू स्टोर द फूड ये राइट है थॉर्न्स इन द सिट्रस एंड बोगेनविला आर मॉडिफाइड फ्रॉम एक्सिलरी बड ये भी राइट है स्टेम टेंड्रिल्स हेल्प क्यूम्बर एंड वाटरमेलन प्लांट्स टू क्लाइंब ये भी राइट है But stem tendrils develop from the internodes of the stem. ये absolutely wrong है. और यही हमको ढूंढना था. Very good, nice. All of you. Hello. All right. Question number 13. In which plant underground stem spread to a new niches and when older part dies, new plant forms. In which plant underground stem spread to new niches and when old part dies new plants are formed question number 13 start solving diksha wapis se answer dekho diksha wapis se question shanti se read karo beta hiral you are right vaishnavi you are right komal you are right zeel you are right maine bheja hi nahi answer दीक्षा आपने भेजा ना तो 12th का है अच्छा ओके ओके सॉरी आई एम सॉरी दीक्षा किरण थोड़ा और सोचो बेटा थोड़ा और जोर लगा सानिया यू आर राइट इब्राहिम राइट आरुषा राइट दीक्षा अब थोड़ा और सोचो दीक्षा मोहम्मद थोड़ा सा सोचो Yes, Kiran, now you are right. Rida, you are right. Na Divya, thoda sa socho. Please, aap sabhi log options ko dhyan se dekhiye.
ऑप्शंस को ध्यान से देखिए वेरी क्लियरली. द आंसर इज बोथ ए एंड बी. ग्रासेस हो या स्ट्रॉबेरी हो, दे आर अंडरग्राउंड. मतलब ये प्लांट जो है दे स्प्रेड, मतलब इनका जो स्टेम है, ओके, एग्जैक्टली इट इज नॉट अंडरग्राउंड, इट इज पैरेलल टू द सॉइल. हल्का सा वो सॉइल के अंदर जाता है बिकॉज इट इज पैरेलल, सब एरिया ही है. एंड इट स्प्रेड्स टू न्यू निशेस, मतलब नए नए एरियाज में स्प्रेड होते हैं, नए हैबिटेट में स्प्रेड होता है. एंड व्हेन द ओल्डर पार्ट डाइज अ न्यू प्लांट कम्स आउट ऑफ इट. दैट इज बोथ आर शोन, बोथ इज बीन डन बाय ग्रासेस एंड स्ट्रॉबेरी. ये दिस इज अ टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ऑल द रनर्स, चाहे वो सकर हो, स्टोलन हो या रनर हो, सारे रनर्स का ये एक टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक होता है. पिस्चिया नहीं आ सकता बिकॉज पिस्चिया वाटर का है, इट इज नॉट अ सॉइल, और पिस्चिया इतना दूर दूर तक स्प्रेड नहीं हो सकता. ओके, यस, सो इट इज बोथ ए एंड बी. वेरी गुड. इन प्लांट लाइक मिंट एंड जैस्मिन, अ स्लेंडर लैटरल ब्रांचेस अराइजेस फ्रॉम द बेस ऑफ द मेन एक्सिस एंड आफ्टर ग्रोइंग एरियली फॉर सम टाइम आर्क डाउनवर्ड टू टच द ग्राउंड. दिस स्लेंडर ब्रांच इज कॉल्ड. फटाफट आंसर. Yes, yes, yes. Absolutely, absolutely. All of you are right. Absolutely. आँख बंद करके इसको टिक मार्क कर दो. Stolen. Absolutely. और जैसे ये वाला आया ना, ये आर्क वर्ड आया ना, वो आर्क वर्ड ही आपके लिए सबसे बड़ा हिंट हो जाता है. This is the major hint for you all. Yes. चलो, good one. Next, 15th. Lateral branches with a short internode. सुनो, lateral branches. With the short internode and each node bearing a rosette of leaves above and a tuft of roots below is found in aquatic plants like Pistia and Icornia. These lateral branches are called, come on, I mean Pistia and Icornia aa gaya to baat khatam ho jati hai, baat wahi pe khatam ho jati hai. Aur rosette pucha hai, rosette of leaves to sirf aquatic plants hi grow kar sakte. So yes, it is offset. Fantastic. See the way chat box is getting flooded. Very nice, very nice. Question number 16. In banana, pineapple, and chrysanthemum, the lateral branches originate from the basal and underground portion of the main stem and then comes obliquely upward, giving rise to a leafy shoot. What are these called? Absolutely, absolutely right. और लोग बाकी आंसर देना. यस ध्वनि, यस यस, कम ऑन आरुषा, यस, और भी लोगों का बाकी है. चलो जल्दी. यस, यू ऑल आर राइट. सकर, करेक्ट, इट इज कॉल्ड सकर, करेक्ट. बेसल ब्रांचेस अंडरग्राउंड पोर्शन ऑफ मेन स्टेम आ गया. अंडरग्राउंड पोर्शन ऑफ मेन स्टेम, मतलब बात वहीं पर ही खत्म हो जाती है आपकी. चलो, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू फॉर अ लीफ. इट इज लैटरल फ्लैटेंड स्ट्रक्चर, इट ओरिजिनेट्स फ्रॉम द शूट अपाइकल मेरिस्टेम इन एक्रोपिटल ऑर्डर, इट इज वेजिटेटिव ऑर्गन एंड बेयर्स एक्सिलरी बड इन इट्स एक्सिल्स. ऑल ऑफ द अबव, ऑल ऑफ द अबव. रिदा बहुत क्विक आंसर था. इब्राहिम, मोहम्मद, हिरल, दिव्या, वैष्णवी, स्वरा, कोमल, फैंटास्टिक, श्रेया, वेरी गुड, वेरी गुड, उज्मा, दीक्षा, वेरी गुड. आग बंद करके फिर से ऑल ऑफ द अबव. ओके, बिकॉज ऑल आर द प्रॉपर्टीज ऑफ द लीफ एंड ऑल आर राइट. इट इज लैटरल फ्लैटेंड स्ट्रक्चर, इट ओरिजिनेट्स फ्रॉम द शूट अपाइकल मेरिस्टम इन एक्रोपिटल ऑर्डर एंड इट इज अ वेजिटेटिव ऑर्गन एंड बेयर एक्सिलरी बड इन इट्स. वेरी गुड, इन इट्स. Superb, nice. Next question. Question number 18. Given below is the diagram of a typical leaf.
इन विच ऑफ द फॉलोइंग आर ऑल फोर पार्ट्स लेबल्ड एज ए बी सी डी करेक्टली आइडेंटिफाइड. धड़ाधड़ आंसर आ रहा है. वेरी गुड कोमल, वैष्णवी, दिव्या, क्या बात है. मोहम्मद, सुपर्ब, रिदा, हर्षिता, हर्षित, हर्षित सॉरी, किरण सबसे पहले था आंसर देने को. स्वरा, एक बार फिर से आंसर चेक करो, क्रॉस चेक कर बेटा. हाँ मोहम्मद और किरण तुम भी. उज्मा, श्रेया वालवलकर, जरा प्लीज ध्यान से देखो डायग्राम को, ध्यान से देखो. इफ यू वांट आई कैन जूम इट. मैम कैन यू जूम इट? या श्योर, ऑफ कोर्स बेटा. बस दीक्षा. हाँ ओके. आंसर सबका आ रहा है? वेरी गुड ईर, वेरी गुड इब्राहिम, वेरी गुड दीक्षा. 18th का आंसर. यस नाउ यू आर राइट, नाउ यू ऑल आर राइट. दैट इज ए इज लैमिना, बी इज एक्सिलरी बड, क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे बड. सी प्रॉपर स्टिप्यूल्स यहाँ पे दिख रहे हैं एंड डी इज लीफ बेस. वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी नाइस. चलो लीफ बेस एक्सपांड्स, leaf base expands into sheath covering the stem partially or wholly. This is the characteristic of पूरा फ्लड हो गया. बहुत अच्छी बात है. वेरी गुड. बी इज द राइट आंसर, दैट इज मोनोकॉट. यस लीफ शीथ एक्सपैंड इनटू द लीफ बेस एक्सपैंड इनटू द शीथ कवरिंग द स्टेम पार्शियली और होली. इट इज अ कैरेक्टरिस्टिक, टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मोनोकॉट. वेरी गुड. स्वोलन लीफ बेस इज कॉल्ड डैश. Swollen leaf base. Arre bapre. It's flooding like anything. Very good. Very nice. Very nice, all of you. It is pulvinus. Very good. Very good. Petiole. Petiole helps to hold the leaf base, allows the leaf blade to flutter wind, helps in cooling the leaf, all of the above. Kya baat hai? Very good. Sania. हमारे पास सिर्फ एबीसीडी ऑप्शन है, एफ ऑप्शन नहीं है. सॉरी सॉरी टाइपिंग मिस्टेक. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलेगा चलेगा. वो डी के बाजू में ही तो एफ होता है ना हमारे कीबोर्ड में. चलो ठीक है, डी इज द राइट आंसर. ऑल ऑफ द अबव, डी इज द राइट आंसर गाइस. वेरी नाइस. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट. मैं आप लोग के लिए सर्कल कर रही हूँ. नॉट करेक्ट. ओके. Arrangement of veins in the lamina is called venation. In reticular venation, veinlets forms a network. In parallel venation, veins run parallel to each other. Leaves of dicot plant possess parallel venation. No doubt at all. No doubt at all. No doubt at all. Exactly. D is the right one. मतलब वो satisfactory लगता नहीं है ना. वो सेंटेंस ही सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगता. नहीं नहीं हमने तो कभी डायकॉट में पैरेलल जिंदगी में नहीं पढ़ा, ऐसे कैसे लिख दिया इन लोगों ने. दैट इज व्हाट मतलब इमीडिएटली वो तुरंत आ जाता है. इट्स अ वेरी गुड काइंड, इट्स अ वेरी गुड एग्जांपल फॉर अ रिफ्लेक्स एक्शन.
चलो आइडेंटिफाई द टाइप ऑफ वेनेशियन इन द गिवन डायग्राम ए एंड बी. पहले डायग्राम देख लो फिर ऑप्शन देती हूँ. डायग्राम देख लिया सबने? ओके नाउ द ऑप्शंस आर देखा मोहम्मद? यस मिस. ऑप्शन देखो. ऑप्शन देखो. ट्वेंटी थ्री का आंसर सब लोगों ने दे दिया है ऑलमोस्ट. नहीं दिया है, देना है तो दे दो जल्दी. यस ऑप्शन ऑप्शन ये रहे यहाँ पर है. हाँ मुझे पता है. हाँ मुझे पता है बाकी के लोग दे रहे हैं. आई एम जस्ट वेटिंग फॉर देम. यस द आंसर इज ए ऑप्शन ए. वेरी गुड ऑल ऑफ यू. वेरी गुड. Reticulated venation and B is monocot parallel venation. Very good. Question number 24. Leaf having single or undivided lamina. 24. Leaf having single or undivided lamina. Hiral. Hiral, ye kya? Silly mistake. कितना सिंपल क्वेश्चन है. डायरेक्ट क्वेश्चन है बेटा. यस इट इज बी सिंपल लीफ. सिंगल और अनडिवाइडेड लैमिना पूछा है तो सिंपल लीफ होगा. लीफ हैविंग कंप्लीटली डिवाइडेड लैमिना विद अ डिस्टिंक्ट सेगमेंट ऑफ हाँ समझी मैं वो तो समझ गए. है बेटा जनरल लीफ और सिंपल लीफ सेम होते हैं क्या? ओके यस यस वेरी गुड. 25th का आंसर भी सही दे रहे हो. सही जा रहे हो. सही जा रहे हो ऑल ऑफ यू. सही जा रहे हो. वेरी गुड. कंपाउंड लीफ. फैंटास्टिक ऑल ऑफ यू. इन अ पिनेटली कंपाउंड लीफ एज सीन इन नीम अ नंबर ऑफ लीफलेट्स आर प्रेजेंट ऑन अ कॉमन एक्सिस. द रैचेस रिप्रेजेंट्स दी. ये तो हमने कल ही किया था. यस द आंसर इज बी मिडरिब. Correct. Midrib. Yes. 26th cancer is B. Midrib. 27th. Identify the types of leaves in the given diagram A and B. Yes. Everyone please identify. Wow. Kitna fast answer aa raha hai. Superb yaar. Superb. Mind blowing. Superb. मतलब आप लोग सही जा रहे हो एकदम. कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है सबका. वेरी नाइस. ए ए ऑप्शन इज राइट. दैट इज ए कैपिटल ए इज पिनेटली कंपाउंड लीफ एंड बी वाला डायग्राम जो है वो पाल्मेटली कंपाउंड लीफ है. दैट इज सिल्क कॉटन. यस एंड इवन द एग्जाम्पल इज परफेक्टली मैचिंग. सुपर्ब यार. स्टेम्स मॉडिफाइड इनटू फ्लैट ग्रीन ऑर्गन परफॉर्मिंग द फंक्शन ऑफ लीव्स आर नोन एज. क्या बात है. सुपर्ब सुपर्ब. स्टेम मॉडिफाइड इनटू फैट ग्रीन ऑर्गन परफॉर्मिंग अ फंक्शन. एकदम क्लियर हो जाता है. इट इज अ स्ट्रेट क्वेश्चन. यस इट इज फाइलोक्लाड. वेरी गुड. वेरी गुड ऑल ऑफ यू. सुपर्ब. माइंड ब्लोइंग. चलो 29th. स्टडी द गिवन डायग्राम एंड आइडेंटिफाई द टाइप ऑफ. हाँ बच्चा दिस फाइलोड और फाइलोक्लाड में क्या डिफरेंस है? फाइलोड और फाइलोक्लाड में. फाइलोक्लैड ओपन शी है किरण. ये क्वेश्चन उसी के ऊपर था. ये जो क्वेश्चन था. एवरीवन प्लीज होल्ड ऑन. प्लीज होल्ड ऑन एवरीवन. 28 वाला जो क्वेश्चन था वो उसी के ऊपर था. फाइलोक्लैड ओपन शी है जहाँ पे स्टेम बिकम्स फ्लैट ग्रीन एंड फाइलोड जो है ना वो पिटियोल का है.
वो पिटियोल का है, मतलब स्टेम और पिटियोल बस उसमें डिफरेंस है। हाँ, फाइलोड इज पिटियोल एंड फाइलोक्लाड इज स्टेम एंड क्लैडोड इज द ब्रांचेस, लैटरल ब्रांचेस। ओके मिस, थैंक यू। हाँ, सब बहुत कंफ्यूज होते हैं मुझे पता है। किरण, व्हेन आई स्टार्टेड टीचिंग ना, मैं भी ऐसे सब मामले में बहुत कंफ्यूज हो रहती थी। आई यूज टू एवरी टाइम कैरी माई नोट पैड की उसमें ये सारी चीजें ना लिख के रखती थी मैं। होता है कंफ्यूजन किरण। चलो नेक्स्ट। हाँ, 29th का क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है। ओहो हो हो, सबने सॉल्व भी किया है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ओ बाय, ओ मेरे को देखने तो दो। हाँ, दो दो आंसर आ रहे हैं भाई। ये क्या सीन हो गया, क्या है ए? चलो मेरे साथ डिस्कस करो, क्या है ए? ये कैपिटल ए क्या है? अल्टरनेट। ए क्या है? अपोजिट डीकसेट या सुपरपोज? ऑब्वियसली क्लियरली दिख रहा है, राइट एंगल पे है डीकसेट। एंड सी क्या है? अब बताओ, सी आपको वॉल दिख रहा है बच्चा लोग? एग्जैक्टली, इट इज ऑपोजिट सुपरपोज, इट इज ऑपोजिट सुपरपोज। मैं जूम करूं, मैं जूम करती हूं, ये देखो, इट इज क्लियरली सीन ऑपोजिट सुपरपोज। यहां पे चार लीव्स मत देखो तुम, प्रॉपरली सुपरपोज दिखाया है। एंगल है, वो एंगल है, दो ऐसे आ रहे तो दो ऐसे आ रहे ना, भूल गए? हेलो, yes. एक नोड पे अगर दो ऐसे आ रहे तो दूसरे नोड पे ऐसे आएगा ना, बराबर है? ऑपोजिट सुपरपोज है, वॉल तो क्लियरली दिख जाता है। और इन लोग कितने शाने, देखो बराबर ऐसा लीफ दिया है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं और सीधा वो सी वाले को देख के वॉल मार्क कर दे, बट नहीं, इट इज ऑपोजिट सुपरपोज, क्योंकि हमारा बाकी का दो तो किसी के साथ मैच ही नहीं हो रहा फिर अगर वॉल करने जाएंगे तो। करेक्ट, यस, बी इज द राइट आंसर, वेरी गुड। विच ऑफ द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट? बच्चा लोग, 30th क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट? टेंड्रिल्स, पीस, फाइलोक्लाड, ऑस्ट्रेलियन अकाशिया, स्पाइन। कैक्टाई, लीफ, फ्लैशी लीफ, गार्लिक। आंसर जोरदार आ रहा है भाई, आपको इनकरेक्ट पेयर ढूंढना है, वेरी गुड। आर यू श्योर? पहले तो मुझे ये पूछ लूंगा, आप जो टाइप कर रहे हो, आर यू श्योर? कोई मुझे एक्सप्लेनेशन देगा प्लीज? स्वरा, आपने क्यों वो आंसर चूज किया बच्चा, एक्सप्लेन मी। स्वरा, स्वरा, यस मिस। हाँ बेटा, एक्सप्लेन कर। सी मेरे को थोड़ा ऑड लगा सब ऑप्शन में से, इसके लिए मैंने। मतलब क्यों ऑड लगा आपको, क्यों ऑड लगा? कुछ तो रीजन होगा ना, आपने ऑड ढूंढा है तो। टेंड्रल्स पीस होता है, फायरलोक्लेड ऑस्ट्रेलियन अकेशिया एग्जांपल मैंने एग्जांपल में मैंने देखा था नोट्स में, और फ्लैशी लीव्स आपने समझा था, गार्लिक और ऑनियन का एग्जांपल दिया था। एक बात पूछूं स्वरा, आर यू श्योर? मैंने फाइलोक्लैड में अकाशिया दिया था, फाइलोक्लैड में अकाशिया दिया था, आर यू श्योर? और स्पाइंस में कैक्टाई दिया था, वो श्योर है? जरा एक बार चेक कर लो। नो मिस, नहीं श्योर। एक बार चेक कर लो स्वरा, फाइलोक्लैड में अकाशिया दिया था मैंने? नहीं, मैंने फाइलोड में दिया था। फाइलोड, अभी मैंने किरण को एक्सप्लेन किया, फाइलोड इज
a modification of petiole and phylloclad is a modification of stem. और acacia में petiole modify होता है, stem नहीं. So incorrect pair is B. Got it? Swara, समझ में आया? Yes, miss. Okay. चलो, identify the types of leaf modification. स्वरा कैमरा सीधा रखो बच्चा. मैम वन मिनट. स्टूडेंट्स प्लीज वीडियो ऑन करो, लास्ट वार्निंग दे रही हूँ सबको, वरना रिमूव हो जाओगे तुम लोग सब लेक्चर से. ध्वनि, दीक्षा, हीर कौन है? तनिष्का, just a minute. Tanvi has already messaged me that she is having a network issue. Starting में बता दिया था मुझे, ठीक है? Okay. Okay. Dhwani, Siddhi, yeah. Siddhi and Heer, you can. I'm giving you that permission. Yes, Siddhi, please take care of yourself. Do not on your video. Yeah, yeah. Okay. Identify the type of leaf modification in the given diagram, guys. बहुत से लोग का आंसर एक्चुअली पहले ही आ गया था, मैं वो देख नहीं पाई, तो दोबारा से सब लोग डाल दोगे क्या? प्लीज प्लीज प्लीज. वेरी गुड. सही जा रहे हो सब लोग, वेरी नाइस. ए इज सपोर्ट लीफ टेंड्रिल, बी इज स्पाइन प्रोटेक्शन, and C is storage fleshy leaves. Very nice, superb. Option B is the right one. Fantastic. Okay. क्या हो रहा है ये? Assertion and reason type. Ready? Assertion and reason type. Ready, y'all? Chalo. I will mark the circle. And aapko wo solve karna hai. Acha, ye root ka hai. ये वाला, ए वाला 79, 80, 81. चलो 79. स्टेम ट्यूबर आर स्वोलन. स्टेम ट्यूबर्स आर द स्वोलन एंड्स ऑफ द स्पेशलाइज्ड अंडरग्राउंड स्टेम ब्रांचेस which helps in the vegetative propagation of the plant. Iska reason ye diya hai. Solanum tuberosum is an example of the stem tuber which chose inulin as a main reserve food material. Ab aapke iske options kya main batati hu. Option ye hai that both assertion and reason are true and reason is a correct explanation. Both assertion and reason statements are true but the reason is not the correct explanation.
assertion is true, reason is false. Assertion is false and even the reasons are false. But the both assertion and reasons are false. तो आपको ये चार ऑप्शन में से इसका आंसर ढूंढना है. Mom, what exactly is inulin? Inulin is the you know, it's a carbohydrate. It's a modified carbohydrate. I mean, it's okay. Pure carbohydrate. मतलब modification, derivative है carbohydrate का. Inulin. And it has been obtained from the underground stems. And inulin has been used for the treatment also. Medical purpose. Like medicinal values in school. Okay, thank you. We're going to learn this in plant growth and development chapter. Mein, jahan pe aapko secondary metabolites padhayenge. Theek hai? Yes. तो 79 का आंसर क्या आएगा? यस, मैं कुछ मैं चाहती हूँ सब लोग आंसर दें. अरे यार क्या आंसर दिए? हाँ मोहम्मद, यू आर एब्सोल्युटली राइट. उज़मा इज आल्सो राइट. Ibrahim is also right. Very good. Fantastic. Ibrahim, very good. Nahi Shreya, dhyan se read kar. Yeah, okay, Dhwani. Yes, Shreya Yadav. Now you are right. सिमरन, कोमल, काय गड़बड़ जाली रे बाबा. नो, सब लोग बी ऑप्शन को क्यों देख रहे हैं? नो, एसर्शन ट्रू है. इसका आंसर सी ऑप्शन है. एसर्शन ट्रू है एंड रीजन कंप्लीटली फॉल्स है. रीजन फॉल्स है बाबा. मेरे को अगर बताना होता कोमल को तो मैंने ऐसे नहीं बोला होता कि इन्यूलिन इज स्टोर्ड इन द पोटैटो. मैंने कोमल को ये बोला कि इन्यूलिन इज स्टोर्ड इन द अंडरग्राउंड स्टेम. अंडरग्राउंड स्टेम कोई भी हो सकता है. इट्स नॉट पोटैटो. पोटैटो में इन्यूलिन होता ही नहीं. पोटैटो में स्टार्च होता है. आप सब जानते हो ये बात. आप सब जानते हो, हम स्कूल डेज में पढ़ते आ रहे, राइट? पोटैटो में तो स्टार्च होता है, इन्यूलिन नहीं होता है. तो आपने कैसे बोल दिया कि असर्शन एंड रीजन बोथ ऑफ देम आर ट्रू? नहीं, असर्शन ट्रू है और रीजन फॉल्स है. दिव्या, हेलो, आप सबको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? यस यस. हाँ, ओके ओके. सी इज द राइट आंसर, सी ऑप्शन. क्वेश्चन नंबर 80. एसर्शन इन बाम्बू मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ स्टेम इज कॉल्ड क्लम इज सीन एंड कल्म इज पॉजेस स्वोलन नोड्स गिविंग अ जॉइंटेड अपीयरेंस. In bamboo, modified form of stem is called culm, and culm possesses a swollen nodes giving a jointed appearance. यहाँ पे थोड़ा printing mistake हो गया. ये clump नहीं है, it is culm. Culm का मतलब होता है hollow stem. Hollow stem, no pith. No pith in the center, जो कि बांबू का सबसे कैरेक्टरिस्टिक फीचर है. इन बांबू मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ स्टेम इज कॉल्ड कल्म एंड कल्म पॉजेस स्वोलन नोड्स गिविंग अ जॉइंटेड अपीयरेंस. एक मिनट, मोहम्मद ए कैसे आएगा? इब्राहिम ए कैसे आएगा? शेयर यू आर राइट बच्चा, शेयर यू आर राइट. मोहम्मद, इब्राहिम, आप दोनों मुझसे डिस्कस करो. ए कैसे आएगा बच्चा? दीक्षा, नो, इट इज बी. दोनों स्टेटमेंट्स अपने अपने जगह पे राइट है, बट रीजन इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन. देखो, बांबू का जो मॉडिफाइड स्टेम है उसको कल्म कहते हैं. ये राइट है. कल्म पॉजेस स्वोलन नोड्स गिविंग अ जॉइंटेड अपीयरेंस. एक्चुअली कल्म का जो स्वोलन नोड्स होता है ना, नोड्स जो है ना वो काफी स्वोलन है.
जो हमें बाहर भी दिखाई देता है एंड दैट इज व्हाई फ्रॉम द आउटर स्ट्रक्चर वी कैन आइडेंटिफाई व्हिच इज अ नोडल रीजन एंड व्हिच इज द इंटरनोडल रीजन एंड नोडल रीजन पे वो जॉइन है नोडल रीजन पे वो हॉलो नहीं है नोडल रीजन पे इट इज जॉइंटेड ओनली द इंटरनोड रीजन इज अ हॉलो ठीक है अब ये भी ट्रू है ये स्टेटमेंट भी ट्रू है बट ये रीजन नहीं लगता है एसर्शन का मतलब हम बाम्बू को कल्म कह रहे हैं नॉट बिकॉज ऑफ दिस रीजन हम बाम्बू को कल्म कह रहे हैं नॉट बिकॉज ऑफ दिस रीजन हम बाम्बू को कल्म इसलिए कह रहे हैं बिकॉज उसमें पिथ नहीं है तो अगर एसर्शन ये दिया है इन बाम्बू मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ स्टेम इज कॉल्ड कल्म जो कि दिया हुआ है और अगर रीजन ये दिया होता ना दैट इट इज बिकॉज ऑफ द एब्सेंस ऑफ पिथ दैट इट फॉर्म्स अ हॉलो स्टेम तो ये दोनों सही होते मतलब assertion reason true and reason is a correct explanation but यहाँ पे nodal का कलम के साथ कोई लेना देना ही नहीं है मतलब उसका जो hollow structure है उसके साथ लेना देना ही नहीं है in fact nodal is a jointed appearance ये देखो and कलम का मतलब होता है क्या बोलते हैं उसको hollow yes no pit so the answer is B everyone understood कैसे solve करना है चलो तो अब आगे के क्वेश्चन में ध्यान देना क्वेश्चन नंबर 81 फाइबरस रूट्स कंटेन लार्ज कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ फाइन फाइबरस रूट्स डेवलपिंग फ्रॉम द बेस ऑफ द स्टेम फाइबरस रूट सिस्टम कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ फाइन फाइबरस रूट्स डेवलपिंग फ्रॉम द बेस ऑफ द स्टेम रीजन फाइबरस रूट सिस्टम इज फाउंड इन डाइकॉट ओनली क्या बात है किरण दैट वॉज वेरी क्विक आंसर वेरी गुड ऑल ऑफ यू फैंटास्टिक सी इसका आंसर आएगा इसका आंसर सी आएगा दैट इज assertion इज ट्रू बट रीजन इज नॉट अ करेक्ट एक्सप्लेनेशन एंड रीजन तो ट्रू भी नहीं है रीजन तो बिल्कुल भी ट्रू नहीं है तो करेक्ट एक्सप्लेनेशन तो सवाल ही नहीं पैदा होता सो सी इज द राइट आंसर वेरी गुड 82 सम सॉरी स्टेम ऑफ सम प्लांट्स प्रोटेक्ट देम फ्रॉम browsing animals okay axillary bud of the stem of these plants modify into the thorns simran right hiral wrong ibrahim right yes hiral abhi sahi hai very good all of you very good very nice yes बाकी के लोग किधर गए हेलो हाँ वेरी गुड कमॉन कमॉन रिदा ऑप्शन रीड करो पहले तो स्टेटमेंट रीड करो अच्छे से यस कोमल यस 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 श्रेया वेरी गुड आंसर इज ए That is, both assertion and reason are true, and reason is a correct explanation of assertion. Absolutely. Some of the stems, stem of some plants, they protect from the browsing animals because their axillary bud modifies into stem. देखो मैंने because भी बोल दिया. मतलब वो कितना सही जा रहा है. Perfect reason है वो. चलो question number 83. In some leguminous plants, the leaf base is swollen. Swollen leaf base is called pulvinus. Swollen leaf base is called pulvinus.
83 का आंसर मुझे बहुत वर्सेटाइल मिल रहा है, मतलब कॉन्सेप्ट क्लियर करो। 83 का आंसर क्यों? मैं ना पहले ही इनसे पूछना चाहूंगी जो लोग ए ऑप्शन दे रहे, क्या लग रहा है आपको, क्यों आप ऐसा बोल रहे हो? इन सम लेग्यूमिनस प्लांट्स द लीफ बेस इज स्वोलन एंड द स्वोलन लीफ बेस इज कॉल्ड पल्विनस, व्हाई डू यू से ए? यस, जिन्होंने आंसर दिया है ए, हेलो रिदा, स्वरा, मोहम्मद, मैम आई चेंज माय आंसर टू बी। यस द आंसर इज बी, यानी कि नहीं नो, इन सम लेग्यूमिनस प्लांट्स द लीफ बेस इज स्वोलन, हाँ ये राइट है, ये राइट है, स्वोलन लीफ बेस इज कॉल्ड पल्विनस, ये भी राइट है, लेकिन इसका रीजन कैसे बनाई है? पल्विनस होता है मुझे पता है हिरल, लेकिन ये उसका रीजन कैसे बन गया? इफ आई एम सेइंग इन सम लेग्यूमिनस प्लांट्स द लीफ बेस इज स्वोलन एंड द लीफ बेस इज कॉल्ड पल्विनस बिकॉज द लीफ बेस इज कॉल्ड पल्विनस द लीफ बेस इज स्वोलन, ऐसा बोलेंगे हम? नहीं, ये रीजन नहीं कहला रहा उसका, मतलब दोनों स्टेटमेंट अपने अपने जगह पे सही है, बट इट इज नॉट अ करेक्ट रीजन, आई यू अंडरस्टैंडिंग, करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है वो रीजन। चलो 84th क्वेश्चन, 85th, दो क्वेश्चन बाकी है। 84th, लीव्स ऑफ मोनोकॉट प्लांट्स, ओके लीव्स ऑफ मोनोकॉट प्लांट्स जनरली पजेस रेटिकुलेट वेनेशन, leaves of dicot plants generally possess parallel venation. Yes, both the statements are false, correct, both the statements are false, yes, both A and R are completely wrong, yes. 85, assertion and reason, alternate type of phyllotaxy is the arrangement of leaves in which a single leaf arises at each node in alternate manner. And reason, alternate type of phyllotaxy is seen in China rose and mustard. Eighty-fifth ka answer. Very good, all of you. B aayega because dono statement apne apne jagah pe sahi hai. Suno. बट रीजन ये जो है ना, दिस इज नॉट एन एक्सप्लेनेशन ऑफ इट। एसर्शन में हमने अल्टरनेट टाइप ऑफ फाइलोटैक्सी को डिफाइन किया है, इन विच अ सिंगल लीफ इज अराइजिंग एट ईच नोड इन अल्टरनेट मैनर, एंड यहाँ पे रीजन में हमने उसके एग्जाम्पल्स दिए। डू यू थिंक दैट दैट इज गोइंग टू बी अ करेक्ट एक्सप्लेनेशन? एब्सोल्युटली नॉट। सो एसर्शन एंड रीजन दोनों अपने जगह पे सही है, बट रीजन इज नॉट अ करेक्ट एक्सप्लेनेशन। वेरी गुड, 85 का बी आएगा, वेरी नाइस, good going guys, next set of questions, my favorite one, match the following, all right, yes, and then can you please zoom? yes of course bachcha, thank you, ye lo beta bas itna bas, ha 103 104 105, yes, start solving. 103, match the column. Column को अच्छे से match करना and code निकालना, ये बहुत quick process होना चाहिए। Girls, hello.
Yes, girls, answer please. Match the call. मैंने आंसर भेज दिया. हाँ, हाँ sir, sorry sorry. हाँ भेज दिया. I got a call from a teacher. That's why. रूट कैप मैं यहाँ पे ना मैच करती हूँ, आप मुझे बता दो निकाल के. ठीक है, रूट कैप, रूट कैप, बेल लाइक स्ट्रक्चर, मेरिस्टेम जोन, फास्ट लॉन्गेशन जोन, लेंथवाइज ग्रोथ एंड मैच्योरेशन जोन, रूट है. इसके हिसाब से क्या आ रहा है? ए का 4 एंड बी का 3. ए 4 एंड बी 3 एक ही ऑप्शन है, दैट इज ऑप्शन बी. फैंटास्टिक, सुपर्ब, नाइस. Match the following. यार जस्ट अ सेकंड ना गाइस. निलय आर यू देयर? अच्छा निकल गया वो. टेंथ के बच्चे ज्वाइन हो रहे हैं इसमें, वही मैं देख रही थी. मैं दैट्स व्हाट आई वाज टेक्स्टिंग टेक्स्टिंग इट. हाँ 104 का आंसर छोड़ो, मैं यहाँ पे मैच कर लेती हूँ. कॉनिकल फॉर्म, डॉकस करोटा, डॉकस करोटा, यस कैरेट. फ्यूजी फॉर्म, रैफनेस सटाइवस, स्नैपी फॉर्म, एंटीब्रस, मिराबिलस जलार. तो ए टू है और बी थ्री है. ए टू और बी थ्री एक ही ऑप्शन नहीं, दो ऑप्शन दिख रहे, दैट इज ए एंड बी. ए टू बी थ्री एंड डी फोर, यस ए ऑप्शन आएगा. वेरी गुड, वेरी नाइस ऑल ऑफ यू, वेरी नाइस. हे श्रेया, श्रेया वालवलकर, सॉरी. उज्मा क्या आंसर दिया? उज्मा कहाँ गड़बड़ हो गई बेटा? ओके. चलो मैच द कॉलम. यस जूम करूँ क्या? अगर चाहिए तो लो जूम किया. मैम आप एक बार आंसर चेक कर लोगे? यस. अंडरग्राउंड स्टेम आता है आपका बढ़िया. स्टेम टेंड्रिल जो है दैट कम्स टू क्यूक्यूम्बर. स्टेम थॉर्न जो है वो सिट्रस आ जाएगा. ओके फ्लैटेंड स्टेम जो है आ जाएगा.
हाँ बराबर है, सिलेंड्रिकल आएगा, फ्लैटेंड स्टेम जो है वो ओपन शी आ जाएगा, बराबर है। तो इसके अकॉर्डिंगली आंसर क्या आ रहा है आपका? डी, डी, यस ऑप्शन डी, परफेक्ट है, परफेक्ट है, यस यस 106 का आंसर। जल्दी एंड 107 बाद में, पहले 106। Yes, girls. Yes, all of you. Very good. Okay. मतलब आप लोग कोमल मुझे क्या कंसिडर नहीं करना है? मैम जो पहले भेजा था वो गलती से भेजा था, वो नहीं, वो दूसरा जो आंसर भेजा है वो सही। 106 का मैंने दो भेजा, मुझे पता चला। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, हो जाती है बात, लेकिन नीट में नहीं करना है कोमल, नीट में नहीं। नहीं मैम, ऑप्शन ढंग से देखा नहीं अभी, इसीलिए ऐसा मत करो, ऐसा मत करो, इसमें तो बच्चे माहिर होते हैं, पता है, मैच द कॉलम में धड़ाधड़ उनके पास ट्रिक्स है। और ट्रिक क्या है मैं अभी आपको बताती हूँ, जब भी मैच द कॉलम हो आपको कोई दो या तीन का ना देख लेना कोड किसके साथ मैच हो रहा है। लाइक फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देख लेते, वेजिटेटिव बर्ड्स, वेजिटेटिव बर्ड्स आर द बर्ड्स विच आर विच प्रोड्यूस लीफी शूट, ठीक है, विच प्रोड्यूस लीफी शूट, फ्लोरल, फ्लोरल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर। तो चलो बी का थ्री आ गया, ए का टू आ गया, अभी इधर कोड में देखो, ए टू बी थ्री, ओके इधर तो एक ही आ रहा है तो ऑप्शन ए आ जाएगा, मतलब आपको बाकी के दो को मैच करने की भी जरूरत नहीं है। ये एक ट्रिक है सच में, नो दिस इज नॉट अ रॉन्ग ट्रिक, आप बाद में बाकी के दो को क्रॉस चेक कर सकते हो, ऐसा कोई इश्यू नहीं है। तो बाकी के दो क्या है, एक्सिलरी बर्ड, बर्ड्स डेवलपिंग इन द एक्सिल्स ऑफ लीफ, एंड एक्सेसरी बर्ड, एक्सेसरी बर्ड का आता है बर्ड्स, एडिशनल बर्ड्स बॉर्न एट द लीफी बेस, मतलब ये भी राइट, मतलब देखो आपने दो को मैच करके यहाँ पे मार्क कर दिया, that is more than enough, is that clear? Chalo 107 ka answer do, very good all of you, yes, leaf tip tendril, leaf tip tendril jo hai wo hai garlic and onion, bud is absent in the axils of leaflets, bud is absent in the axils of leaflets, spines modified leaves, spines two aayega, that is cacti, बट इज एबसेंट इन एक्सल्स ऑफ लीफलेट्स, कंपाउंड लीफ है, ओके लीव्स मॉडिफाइड टू कैच, मतलब देखो बट इज मॉडिफाइड इन टू एक्सल्स ऑफ लीफलेट्स, थ्री आ रहा है बी थ्री एंड सी टू है, बी थ्री और सी टू किधर है,
B3 or C2? Option C. Perfect. C option. And D, leaves modified into to catch the insects, pitcher plant. D1, fleshy leaves with the storage leaves, garlic and onion. So leaf tip tendrils, glory and smilax. And fleshy leaves with the storage, garlic and onion. Very good. Perfect. Nice. Question number 108. Chalo. 108. Pinnately compound leaf. Pinnately compound leaf. आपको स्टेम थॉर्न्स डुरांता नहीं दिख रहा है? डुरांता है ना? पिनेटली कंपाउंड लीफ रोज, पाल्मेटली कंपाउंड लीफ यार, बॉम्बैक्स नहीं, सिल्क कॉटन. मिस बॉम्बैक्स और सिल्क कॉटन भाई, डिफरेंस थोड़ी है. हाँ, बॉम्बैक्स और सिल्क कॉटन सेम ही है, मुझे भी पता है. आपको प्रिकल्स पता है क्या क्या है? नहीं, मैं उसका कोई आइडिया. What are prickles? Structures है क्या शायद? हाँ. Spine की तरह structures होते हैं क्या? हाँ. Spine के जैसे ही structures होते हैं, छोटे-छोटे एकदम ऐसे. And those are present in bombax. Palmately compound leaf, silk cotton, prickles, bombax. वो छोड़ दो. अगर वो याद भी नहीं है, वो पता भी नहीं है. बाकी के तीन को तो पता है ना? बाकी तीन तो आपको पता है ना? दैट इज पाल्मेटली कंपाउंड लीफ, सिल्क कॉटन, स्टेम थॉर्न, डुरांटा. चलो, वो सिल्क कॉटन और बॉम्बैक्स में भी अगर आपको कंफ्यूजन है, छोड़ दो. स्टेम थॉर्न और पिनेटली कंपाउंड लीफ तो पता है ना? हाँ या ना? तो अभी ढूंढो A2 और B3 किधर है. A2 और B3 कहाँ है? ध्यान से देखो, ऑप्शन बी में है. तो बस ऑप्शन बी मार्क कर दो. अभी उसमें देखो, पाल्मेटली कंपाउंड लीफ सिल्क कॉटन दे दिया एंड प्रिकल्स बॉम्बैक्स दे दिया, बट वेरी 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 कन्फाइंड एंड प्रॉपर आंसर फॉर योर ए एंड बी का जो ऑप्शन है, A2 and B3, वो यहाँ पे बी ऑप्शन में ही दिख रहा है. तो आप तो उसको ही मार्क करोगे, क्योंकि और तो कोई ऑप्शन है ही नहीं. एंड उसके साथ साथ जो सी और डी है वो भी राइट हो गया. अंडरस्टूड? Prickles are very fine, spiny type of structure which are present on the leaves. That is in the bombax which is seen. Okay. नहीं भी पता हो तो भी it's okay, totally fine. ये ऐसे बाहर के ऐसे एक आध ऑप्शन डाल देते हैं. क्यों? आपका ये ट्रिक देखने के लिए कि आपको बाकी का तीन प्रॉपरली मैच करने आता है कि नहीं आता है. ओके. ऑटोमेटिकली बाई डिफॉल्ट द फोर्थ वन इज ऑल्सो गेट राइट, है ना? चलो. Single leaf arises at each node in alternate manner. A3 है. अब A3 आपके पास दो ऑप्शन है, A और B. तो C और D तो ऑटोमेटिकली निकल गया. छोड़ दो, निकाल दो उसको. निकाल दो उसको. ऑल्टरनेट वर्ड आया, ऑल्टरनेट टैक्सी आएगा. C और D निकाल दो. अब बताओ, अब A और B में से क्या आएगा? Pair of leaf arises at each node and arrange opposite to each other. तो ये तो टू ही है. Opposite opposite word आ गया तो two है. More than two volts arises at each, more than two leaves arises at each node. ये भी volt है. ये C तो volt दिख रहा है. तो चलो C नहीं पता चल रहा है. तो B तो माने में ना opposite word आया, opposite word टाइप सी. So B two है और A three है. So which is option now? A. Very good. Very good. A is the right option. Fantastic. Superb. Nice.
119 का आंसर. इन एक्वाटिक प्लांट्स लाइक पिस्टिया एंड आइकोनिया लीव्स एंड रूट्स आर फाउंड नियर दी. फैंटास्टिक सुपर सरफेस ऑफ वाटर परफेक्टो परफेक्टो परफेक्टो. क्वेश्चन नंबर 120. विच पार्ट इन जिंजर एंड ऑनियन आर एडिबल. जिंजर एंड ऑनियन जिंजर एंड ऑनियन है किरान मोहम्मद मोहम्मद. यस मिस. अब आंसर क्या दिया? मिस सी दिया. हाँ परफेक्ट है. परफेक्टो परफेक्टो मोहम्मद सुपर. यस यस ऑल ऑफ यू आर राइट. ऑल ऑफ यू आर राइट. यस सी इज द राइट आंसर. जिंजर का स्टेम होता है और अनियंस का लीव्स होता है विच इज एडिबल. आपको एडिबल पार्ट पूछा है, आपको ये नहीं पूछा किसका मॉडिफिकेशन है. ओके नेक्स्ट 121. नेम द बॉडी पार्ट मॉडिफाइड फॉर द फूड स्टोरेज इन द फॉलोइंग. नेम द बॉडी पार्ट फॉर द फूड स्टोरेज इन द फॉलोइंग. एक मिनट. आपको एस्परेगस का पता है ना, फूड किस में स्टोर होता है, किस में स्टोर होता है? रूट्स. रूट्स में. रूट्स में. ओके तो मतलब यहाँ पे थ्री रूट्स किस में दिया है? थ्री एस्परेगस रूट्स. ए और डी निकल गया. बी और डी ऑटोमेटिकली निकल गया. तो अब अगर कोई बी और डी दे रहा है तो वो कंप्लीटली रॉन्ग है. अब देखो ए और सी. अब ए और सी को आपको देखने का काम है. एस्परेगस रूट्स है. पोर्टुलाका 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 क्या है? एडवेंटिशियस रूट या स्टेम? मतलब पोर्टुलाका में फूड कहाँ स्टोर होता है? एंड ग्लैडियोलस. ग्लैडियोलस इज नॉट अ लीव्स. ग्लैडियोलस सॉरी ग्लैडियोलस में लीव्स नहीं स्टोर कर रहा है, ये अपना स्टेम स्टोर कर रहा है. दैट इज फॉर श्योर. दैट इज फॉर श्योर स्टेम स्टोर कर रहा है. सो ऑप्शन ऑटोमेटिकली क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा. एग्जैक्टली पोर्टुलाका का अगर आपको डाउट आ रहा है तो ग्लैडियोलस याद रखना. ग्लैडियोलस में तो स्टेम ही स्टोर करता है. सो यहाँ पर ए आ गया. अभी देखो इस क्वेश्चन में हमें ऐसे एग्जांपल्स पढ़ने मिले जो हमने शायद अपने नोट्स में नहीं देखे हो. राइट तो डाल दो. ग्लैडियोलस में स्टेम इज मॉडिफाइड फॉर फूड स्टोरेज. पोर्टुलाका में एडवेंटिशियस रूट मॉडिफाइड फॉर द फूड स्टोरेज. एंड एस्परेगस में रूट्स. एस्परेगस का तो दिया हुआ है मैंने. बराबर चलो बढ़िया सॉल्विंग था ना. कैसा था सॉल्विंग? यस मिस. अलग अलग टाइप के सॉल्व करने मिले. मजा आया? यस मिस. एकदम ऐसे कॉन्फिडेंस बूस्ट हो गया है? यस मिस. बोलो भेजो और प्रैक्टिस. ये वाले क्वेश्चंस भेज दोगे हमने जितने सॉल्व किए, मतलब वो वाले पेजेस अगर होंगे तो. ये जो मैंने अलग अलग निकाले. अरे बाप रे. हाँ अगर मतलब सिर्फ वो वाले पेजेस भी आप भेजोगे चलेगा? मतलब पूरा पीडीएफ नहीं चाहिए. चलेगा. चलो ठीक है. मतलब आप बोल रहे हैं ये जो क्वेश्चन हमने सॉल्व किया बस एक बार रिवीजन के लिए. रिवीजन के लिए नहीं तो मैं और क्वेश्चन भेज देती हूँ. कोमल भरपूर है क्वेश्चंस. क्वेश्चंस मांगो मुझसे. मैं दोनों चलेगा. दोनों चलेगा. हाँ दोनों चलेगा. चलो ठीक है मैं भेज देती हूँ. ओके सॉल्व करते रहना. सॉल्व करते रहना और मुझसे पूछते रहना. ठीक है और मैं कोई ड्यू टाइम नहीं डालूंगी. तो आप सॉल्व करते रहो और मुझसे एक क्वेश्चन वहीं पर ही पूछते रहना. ओके इन केस अगर क्लासरूम में मेरा ध्यान नहीं जा रहा तो व्हाट्सएप कर लेना. ठीक है चलो. ओके बाय ऑल. सी यू. टेक केयर. नाश्ता कर लेना. थोड़ा रेस्ट करो. बाय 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 बच्चा लोग. सी यू. थैंक यू.